मुझे दुरूद शरीफ पढ़ते हुए उबासियाँ बहुत आती हैं, यानी जमाइयाँ बहुत आती हैं। ये हमारी वीडियो के कमेंट में सवाल किया गया है। देखें, ये जो जमाई का आना है वे ये मिन जानिब शैतान है। अंबिया अलैहिमुस्सलाम खुसूसन रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम कभी भी उनको जमाई नहीं आई। तो जिस वक़्त आपको जमाई आए तो इसके रोकने का तरीका ये है कि आप ये तसव्वुर करें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंबिया को कभी जमाई नहीं आई, तो इससे रुक जाती है। या फिर आप ये है कि नीचे वाले लब हैं दांतों के नीचे, ऐसे करके इसको रोकने की कोशिश करें, या फिर तीसरा तरीका यह है कि आगे हाथ रख लें। क्योंकि शैतान की तरफ से शैतान पसंद नहीं करता आप अच्छा काम करें। तो कोशिश करें कि दुरूद शरीफ तवज्जो और ध्यान से पढ़ें, ताज़ा वुज़ू करके पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ये जमाइयाँ नहीं आएँगी। आप जितनी तवज्जो के साथ दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह शैतान दूर होगा, शैतान का गलबा नहीं होगा।